हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल दीप्रशिता शो। आज बात करते हैं टीथ ग्राइंडिंग के बारे में, मतलब बच्चों के दांतों का किटकिटाना। आपने देखा होगा कि काफ़ी बच्चों में ये प्रॉब्लम जो है देखी जाती है, बच्चों के दांतों का किटकिटाना। आज बात करेंगे वीडियो में कि कितना कॉमन है बच्चों के साथ में, कौन सा ऐसा एज ग्रुप है जिसमें ये जो दांतों के किटकिटाने का प्रॉब्लम है वो ज़्यादा देखा जाता है, क्या क्या कारण होते हैं इसके, बच्चा आपसे किस तरीके की कंप्लेंट कर सकता है जब उसको टीथ ग्राइंडिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, और आप इसके लिए क्या क्या कर सकते हो, इन सब के बारे में वीडियो में बात करेंगे। और वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन ज़रूर प्रेस करें। तो बात करते हैं टीथ ग्राइंडिंग के बारे में, मतलब बच्चों के दांतों का किटकिटाना। आप देखोगे कि मैक्सिमम बच्चे जो हैं जिनके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम है, जो बच्चे दांत किटकिटाते हैं, आप देखोगे कि वो रात को ऐसा ज़्यादा करते हैं जब उन्हें खुद को भी नहीं पता होता कि वो दांत किटकिटाने का प्रॉब्लम उनके साथ चल रहा है, या वो टीथ ग्राइंडिंग जो है वो ऐसा कुछ कर रहे हैं। तो रात को ये प्रॉब्लम बच्चों में ज़्यादा देखा जाता है। हालांकि कुछ केसेस में दिन में भी होता है, बट मैक्सिमम केसेस में ये प्रॉब्लम रात को ही देखा जाता है जब बच्चे सो रहे होते हैं। अच्छा, उसके बाद में कौन से एज ग्रुप में ऐसा होता है और ये कितना कॉमन है, तो ये काफ़ी कॉमन है बच्चों के साथ में, क्योंकि काफ़ी सारे रीजंस होते हैं इसके, और कोई ना कोई रीज़न बच्चे के साथ में हो सकता है। तो काफ़ी कॉमन है, आपको कोई डरने वाली घबराने वाली बात नहीं है, बट ये आपको कॉज ढूंढना है कि आपके बच्चे के साथ में ऐसा क्यों हो रहा है, फिर उसके अकॉर्डिंगली आप जो है सॉल्यूशन निकाल पाएंगे, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो कौन से एज ग्रुप में ऐसा ज़्यादा होता है, आप देखोगे कि जो 3-4 साल के बच्चे होते हैं और 6 साल तक, मतलब 3 से लेके 6 साल तक करीब करीब हम एज लेके चलते हैं, इन एज ग्रुप वाले बच्चों के साथ में ये प्रॉब्लम जो है ज़्यादा देखा गया है। हालांकि जो एडल्ट्स हैं उनके साथ भी कई बार ये प्रॉब्लम देखा जाता है, बट जनरली जो छोटे बच्चे होते हैं वो 3 से 6 साल तक के बच्चों में ये प्रॉब्लम जो है ज़्यादा देखा जाता है। अब बात करते हैं कॉजेज़ की, मतलब कारण की, कि ऐसा होता क्यों है। तो काफ़ी सारे कारण होते हैं इसके, जिसमें से कुछ मैं आपसे यहाँ पे शेयर करूँगी, तो आप देख सकते हो कि आपके बच्चे के साथ में ऐसा क्या प्रॉब्लम चल रहा है जिसकी वजह से उसके बच्चे के साथ में ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। तो होता क्या है कि कई बार बच्चा कभी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में होता है, बहुत ज़्यादा टेंशन में होता है, तो उसकी वजह से बच्चा जो है रात को दांत किटकिटा सकता है। ऐसा काफ़ी बच्चों में देखा गया है। अब वो स्ट्रेस कैसे हो सकता है, छोटे बच्चों को स्ट्रेस का कुछ ज़्यादा पता नहीं चलता, बट होता क्या है कि जैसे बच्चा स्कूल में जा रहा है, बच्चे को स्टडी का प्रेशर है, या बच्चे की फ्रेंड्स के साथ में कुछ आर्ग्यूमेंट्स हो गए, या कई बार क्या होता है कि क्लास में बच्चा अकेला अकेला सा रहता है, तो वो ऐसा कुछ बच्चे के साथ में हो सकता है। तो वो स्ट्रेस में ही काउंट होता है, मतलब बच्चे के माइंड पे किसी तरीके का कोई प्रेशर है, या कई बार ये बच्चों को घर में डांट बहुत ज़्यादा हम देते हैं, या बहुत ज़्यादा प्यार बच्चे को नहीं मिल रहा है। मतलब किसी भी केस में जब बच्चा माइंड से बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है, बहुत ज़्यादा प्रेशर में है, उस केस में बच्चे के साथ में ऐसा हो सकता है। नेक्स्ट क्या होता है, कई बार बच्चे को कुछ एलर्जी वगैरह होती है। एलर्जी में क्या होता है कि जैसे कान में बच्चे को कई बार दर्द है, उसकी वजह से भी बच्चे दांत किटकिटाते हैं। फिर कई बार क्या होता है, जिन बच्चों का टीथिंग फेज चल रहा होता है, या जब बच्चे के दांत वगैरह आ रहे होते हैं, वो पूरी एज ग्रुप भी बच्चे के आते रहते हैं। मतलब जब बच्चा छोटा होता है तो जो बड टीथ हैं वो उसके आते हैं, फिर बच्चा थोड़ा बड़ा होता है तो परमानेंट टीथ उसके आने स्टार्ट होते हैं। तो मतलब किसी भी एज में जब भी बच्चे के दांत आ रहे हैं, उस केस में भी बच्चे जो हैं दांत किटकिटाते हैं, थोड़ा सा रिलीफ उनको मिलता है। और कई बार पेन भी काफ़ी ज़्यादा हो रहा होता है, जैसे मैंने आपको बताया कान में दर्द हो रहा होता है, तो अगर दांतों में भी उनको दर्द हो रहा होता है टीथिंग के टाइम पे, तो उस केस में भी बच्चे जो है दांतों को किटकिटाते हैं। फिर कई बार ये भी देखा जाता है कि पेट में कीड़े होने की वजह से भी बच्चे दांतों को किटकिटाते हैं। तो उस केस में आप बच्चों को दांतों की जो कीड़ों की दवाई है वो दे सकते हैं, वो आप डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करा के बच्चे को दे सकते हैं। बट एक कारण ये भी देखा गया है कि बच्चे के पेट में कीड़े होते हैं, तब भी जो है बच्चे दांतों को किटकिटाते हैं। कुछ केसेस में देखा गया है कि बच्चों का जिनका दांतों का अलाइनमेंट सही नहीं होता, आप देखोगे कि जो ऊपर नीचे के दांत हैं वो बराबर से आपस में नहीं मिलते हैं, तो कई बार अलाइनमेंट सही नहीं होने की वजह से भी बच्चे को प्रॉब्लम होती है, और बच्चा जो है दांतों को किटकिटाता है। और एक कारण ये भी हो सकता है कि अगर आपका बच्चा कोई मेडिसिन ले रहा है, मतलब कुछ मेडिसिन हो सकता है डॉक्टर ने उसको प्रिस्क्राइब करी हो, तो कुछ मतलब सर्टेन मेडिसिन की वजह से भी कई बार ऐसा दांतों का किटकिटाने का प्रॉब्लम हो सकता है। तो जितने भी मैंने कॉजेज़ बताए हैं, जितने भी मैंने कारण बताए हैं, आप थोड़ा सा फाइंड आउट करने की कोशिश करें कि आपके बच्चे के साथ में क्या हो रहा है जिसकी वजह से दांतों को बच्चा जो है किटकिटा रहा है, तो उसके अकॉर्डिंगली आप सोल्यूशन जो है निकाल पाएंगे। थोड़ा सा सिम्टम्स की भी बात कर लेते हैं। जैसे आप देखोगे कि सोते हुए जो है बच्चा दांत किटकिटा रहा है, उसके अलावा बच्चा आपसे जो है
जॉज में, जबड़ों में दर्द की शिकायत कर सकता है। बच्चों को खाना चबाने में प्रॉब्लम आ सकता है। इस तरीके का कुछ प्रॉब्लम आप देखोगे, सिम्टम्स आप बच्चों में देखोगे। और इसका प्रॉब्लम क्या होता है, मतलब बच्चे के साथ में अगर ये किटकिटाने का प्रॉब्लम चल रहा है और आप राइट टाइम पे उसका ट्रीटमेंट नहीं करते हो, तो होता क्या है कि कई बार बच्चे दांतों को इतना ज़्यादा किटकिटाते हैं कि बहुत ज़्यादा केसेस में नहीं, बट कुछ केसेस में बच्चों को फ्रैक्चर भी हो जाता है। तो अगर आपने देख लिया है कि बच्चों का दांतों का किटकिटाने का प्रॉब्लम चल रहा है, तो जल्दी से जल्दी उसका सोल्यूशन फाइंड आउट करने की कोशिश करें। तो ये हो सकता है कैविटीज़ वगैरह की प्रॉब्लम अगर बच्चे को पहले ही रह रही है, तो ये जो कैविटीज़ की प्रॉब्लम है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है बच्चे के साथ में। तो ये एक प्रॉब्लम बच्चे के साथ में हो सकता है। फिर वो जॉ एक की, मतलब जबड़ों में दर्द की शिकायत आपसे करता रहेगा, क्योंकि वो सारी रात दांतों को किटकिटा रहा होता है। बच्चे का पेट भी जो है डिस्टर्ब रहता है। अगर पेट में कीड़ों की वजह से ऐसा हो रहा है, तो स्टमक भी काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब बच्चे का रहता है। तो ये काफ़ी सारे प्रॉब्लम हैं जो बच्चे के साथ में लगे रहते हैं। तो ज़रूरी है कि अगर आपको पता है कि बच्चा दांत किटकिटा रहा है, आपने देख लिया है, आपको समझ में आ गया है, तो उसका सॉल्यूशन जो है जल्दी से जल्दी ढूंढने की कोशिश करें। सॉल्यूशंस की मैं आगे बात करूँगी। मैं फिर से कहूँगी कि आप पहले कॉज को देखें, आपके बच्चे का क्या कारण है, उसके अकॉर्डिंगली ही सॉल्यूशन का आप कर पाएंगे। तो सॉल्यूशंस की अब आगे बात कर लेते हैं। तो अगर आपके बच्चे के साथ में ये प्रॉब्लम स्ट्रेस की वजह से हो रही है, उसके माइंड पे कोई प्रेशर है, बच्चा बहुत ज़्यादा टेंशन ले रहा है या बच्चे को बहुत ज़्यादा प्रेशर हो रहा है, उस केस में आप क्या कर सकते हो, आप देखोगी किस वजह से उसको ये प्रेशर हो रहा है, किस वजह से उसको ये टेंशन हो रहा है। अगर वो एकेडमिक्स का है, मतलब स्टडी से रिलेटेड कोई है, तो आप स्टडी में उसको थोड़ा सा हेल्प कर सकते हो। मतलब ये छोटे बच्चों के साथ में भी हो सकता है। जो बच्चे अभी नर्सरी में या फर्स्ट में इस क्लास में भी हैं, तो भी बच्चे अगर स्कूल जा रहे हैं, तो भी बच्चों को पढ़ने में थोड़ा सा प्रॉब्लम कुछ केसेस में आ जाता है। तो आप बच्चे को देखने की कोशिश कीजिए। अगर एकेडमिक्स में प्रॉब्लम है, तो बच्चे को हेल्प कीजिए, बच्चे के साथ टाइम स्पेंड कीजिए, बच्चे को सिखाने की कोशिश कीजिए। बच्चों के फ्रेंड्स के साथ में कोई इशू है, तो उसको थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। मतलब बच्चों की आपस में बात कराइए, या हो सके तो घर पे एक मीटिंग, मतलब किसी भी तरीके से, जिस तरीके से भी आप सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। बच्चे को स्ट्रेस से रिलीज़ करने की कोशिश करनी है आपको। आप क्या कर सकते हो, जैसे ज़्यादा बच्चे के साथ में टाइम स्पेंड कीजिए, ज़्यादा बच्चे के साथ में बात कीजिए, तो आपको पता लगेगा कि वो क्यों परेशान है। रात को बच्चे के साथ बेड टाइम स्टोरी शेयर कीजिए। तो मतलब किसी भी तरीके से बच्चे के साथ आप एंगेज रहिए, ताकि आपको पता चले कि बच्चे के साथ में क्या प्रॉब्लम जो है चल रहा है, और उसके स्ट्रेस को आप रिलीज़ करने में उसकी हेल्प कर पाएँ। फिर टीथ अलाइनमेंट की हमने बात करी थी। अगर दांतों के अलाइनमेंट की वजह से ऐसा हो रहा है, तो आपको डेंटिस्ट को कंसल्ट करना चाहिए। तो अलाइनमेंट के लिए वो आपको बेटर हेल्प कर पाएंगे कि किस तरीके से बच्चे का टीथ अलाइनमेंट करेक्ट किया जा सकता है। तो उसके लिए आप डेंटिस्ट को ज़रूर से ज़रूर विज़िट करें। किसी भी तरीके का पेन बच्चे को हो रहा है, बच्चे के दांत निकल रहे हैं, उससे रिलेटेड पेन है, या बच्चे के कान वगैरह में दर्द हो रहा है, उसको रिलीफ दिलाने की कोशिश कीजिए। और टीथिंग के लिए आप जो भी डॉक्टर आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब करें, उसके अकॉर्डिंगली आप मेडिसिन दे सकते हो। या कानों में दर्द के लिए जो भी आपको मेडिसिन डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं, वो आप दे सकते हैं। तो बच्चे को अगर वो दर्द से आपको रिलीफ बच्चे को मिल जाता है, तो टीथ ग्राइंडिंग का प्रॉब्लम काफ़ी हद तक बच्चे का दूर जो है हो जाता है। कुछ केसेस में रिकमेंड किया जाता है कि आप पेसिफायर का यूज़ बच्चे को कराइए, उससे बच्चे को काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलता है। बट मेरा यही पर्सनल एक्सपीरियंस है कि पेसिफायर जितना हो सके आप बच्चे को यूज़ ना कराएं, क्योंकि उससे बच्चे को और प्रॉब्लम्स बहुत हो जाती हैं। बच्चे को एसिडिटी का प्रॉब्लम हो जाता है, बच्चे को टीथ में जो है शेप में गड़बड़ हो जाती है, अगर पेसिफायर का यूज़ बच्चे बहुत ज़्यादा करते हैं, स्पेशली उस टाइम पे जब बच्चे के परमानेंट टीथ चल रहे हैं। तो पेसिफायर काफ़ी लोग प्रिस्क्राइब करते हैं, काफ़ी लोग कहते हैं कि पेसिफायर का यूज़ बच्चे को करा दीजिए, बच्चे को रिलीफ मिल जाएगा। पर मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस यही है, या पर्सनली मैं आपको यही एडवाइस करूँगी कि आप पेसिफायर यूज़ ना कराएं तो ज़्यादा बेटर है। और तरीके से बच्चे को रिलीफ दिलाने की कोशिश कीजिए। अच्छा, फिर हमने बात करी थी पेट में कीड़ों की भी, कि पेट में कीड़ों की वजह से ऐसा हो सकता है। तो एक बार डॉक्टर को कंसल्ट करके छोटे बच्चों की पेट में कीड़ों की जो भी मेडिसिन आती है वो आपको प्रिस्क्राइब कर देंगे, बच्चे को वो दीजिए। अगर बच्चे को पेट में कीड़े होंगे, तो वो अगर बच्चे का स्टमक क्लियर हो जाता है, तो उसके बाद भी बच्चे का किटकिटाने का जो प्रॉब्लम है वो दूर हो जाता है। उसके अलावा बच्चे को थोड़ा सा योगा मेडिटेशन कराइए। उससे क्या होगा कि बच्चे को जितना भी स्ट्रेस हो रहा है, अगर बच्चा थोड़ा टेंशन में है, वो थोड़ा सा रिलीज़ होगा बच्चे का। तो आप थोड़ा सा योगा मेडिटेशन भी कराने की कोशिश कीजिए बच्चे को। बच्चे के साथ में आप कीजिए, तो बच्चे बहुत आसानी से, बहुत अच्छे से, बहुत फ़नी वे में ये कर लेते हैं। तो योगा और मेडिटेशन की प्रैक्टिस भी आप बच्चे को कराइए, थोड़ा बहुत एक्सरसाइज बच्चे को कराइए। अच्छा, उसके अलावा बैलेंस्ड डाइट लेना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है,
क्योंकि काफ़ी केसेस में ये भी देखा जाता है कि बच्चे को अगर कैल्शियम की कमी है, बच्चे को आयरन की कमी है, बच्चे को मैग्नीशियम की कमी है, तो ये कुछ कमी की वजह से बच्चे दांतों को किटकिटाते हैं। तो आप अगर एक अच्छा डाइट बच्चे को देते हैं, मतलब जितना भी न्यूट्रिशन बच्चे की डाइट में होना चाहिए पूरे दिन में, वो बैलेंस डाइट आप बच्चे को दीजिए। तो डाइट अगर बच्चा अच्छा रखता है, बच्चे में कैल्शियम और आयरन वगैरह की कमी नहीं रहती है, तो भी बच्चे को दांतों का किटकिटाने का प्रॉब्लम जो है दूर हो जाता है। तो हमने बात करी टीथ ग्राइंडिंग की, मतलब दांतों की किटकिटाने में जो भी कारण होते हैं, क्या क्या सॉल्यूशंस आप निकाल सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, आगे मिलते एक नए टॉपिक के साथ। थैंक यू सो मच।